नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमन और मैं अमन वेलकम करता हूं आप सभी दोस्तों का यूपी पैरट बर्ड्स लवर चैनल में। तो आज की वीडियो में गाइस हम कॉलोनी का काम आगे बढ़ाएंगे और आपको आगे का सेटअप का काम दिखाएंगे कि सेटअप का काम किस तरीके से हो रहा है। तो गाइस अभी आप दीवारें देख सकते हो, सारी दीवारें तीनों तरफ से दीवारें खड़ी हो चुकी हैं और इसका सामने की तरफ जो फ्रंट है यहाँ पर गाइस पूरे में जाल लगने वाला है। तो ये आप देख सकते हो, यहाँ पर मैं गाटर और पत्थर यहाँ फंसवाऊँगा, ठीक है ना। तो उस तरीके से यहाँ पर अच्छा व्यू लगेगा और गाइस कॉलोनी की छत जो है काफ़ी अच्छी मजबूत हो जाएगी। तो गाइस अभी मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा इसके सामने वाली छत आप देख सकते हो। तो आइए गाइस अब पहले इसकी गाटर की कटिंग वगैरह करवा लेते हैं। तो गाइस तो इसकी गाटर की जो है पहले की कटिंग, ये पहले की वीडियो पड़ी हुई थी। तो गाटर की यहाँ पर कटिंग हो रही है। गाटर की कटिंग होने के बाद में गाइस थोड़ा सा गाटर बड़ा आ गया है, तो इसीलिए इस गाटर की कटिंग हो करके उसके बाद में इस कॉलोनी के अंदर एक गाटर और 3 टी, ठीक है गाइस। तो गाटर को जो बीच में से हम 2 करवा देते हैं वो हम इसके अंदर पड़वाएंगे और किस रीज़न से पड़वा रहे हैं वो भी हम आप लोगों को सारी बातें बताएंगे, ठीक है ना गाइस। तो इससे सबसे पहले गाइस इस गाटर को कटने देते हैं और आप लोग इस वीडियो को एंजॉय कीजिएगा। और जब तक आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल पर आप लोग नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना और वीडियो को एक लाइक भी कर देना। चलिए गाइस सब चीज़ को कटने पिटने के बाद में आप लोगों से मिलते हैं, फिर आप लोगों को दिखाते हैं कि किस तरीके के। तो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर 3 टी यानी कि एक गाटर जो होता है उसमें से 2 पीस करे हुए, 3 पीस वो रखे हुए हैं और एक गाटर, ठीक है ना गाइस। तो इस तरीके से तीनों पीस हमारे उधर की तरफ लगने वाले हैं कॉलोनी की छत पर। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पर ये बाउंड्री को पूरा करेंगे, पूरा एक लेवल में लेंगे, फिर उसके बाद में यहाँ पर हमारी गाटर पत्थर पड़ेंगे और किस तरीके से पड़ेंगे वो भी हम सारी वीडियो आप लोगों को इसी वीडियो में बताने वाले हैं। तो गाइस अब जो है हम पत्थर लेने चलते हैं, जहाँ पर पत्थर रखे हुए हैं वो जगह मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पर पत्थर रखे हुए हैं, इन पत्थरों को छत पर लेकर के चलेंगे, फिर उसके बाद में आप लोगों को वीडियो बना करके दिखाएंगे। तो गाइस मिस्त्री साहब जो काफ़ी अच्छे आदमी हैं और काफ़ी अच्छी तरीके से काम कर रहे हैं। तो आप लोग देख सकते हो मिस्त्री साहब सामने की तरफ बैठे हुए हैं और गाइस काम जो काफ़ी तेज़ी से सेटअप पर चल रहा है। क्योंकि गाइस बीच में अपडेट में इस वजह से नहीं दे पाया कि क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बारिश पड़ रही थी इस वजह से, तो सेटअप का अपडेट में आप लोगों को इसी वजह से नहीं दे पाया बीच में, ठीक है ना गाइस। तो अभी जो है कॉलोनी की छत पर पत्थर पड़ रहे हैं और पत्थर पड़ते और उसके बाद में मैं आप लोगों को आगे का जो भी अपडेट होगा वो भी मैं आप लोगों को बहुत जल्द दूंगा। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर ये पूरा सामने जहाँ पर ये बल्ली वगैरह लगी हुई है, ये पूरा सेटअप जो है हमारे बर्ड्स के लिए ही है और पूरा बर्ड्स का सेटअप काफ़ी अच्छा और काफ़ी बड़ा बर्ड का सेटअप जो है बन रहा है। तो गाइस यार मेरा ड्रीम सेटअप है ये, बहुत अच्छी तरीके से सेटअप पर काम मैं करवा रहा हूँ। तो गाइस आगे का जो भी अपडेट होगा वो मैं आपको कंटिन्यू देता रहूँगा। तो अभी का जो अपडेट है वो यही है गाइस कि कॉलोनी की छत लग चुकी है और कॉलोनी की छत काफ़ी अच्छी तरीके से लग गई है। और गाइस कॉलोनी के गाटर मैंने इस वजह से नहीं पड़वाए क्योंकि गाटर जब नीचे की तरफ लटकता है तो गाइस नीचे की तरफ गाटर जो ज़्यादा लटक जाता है और नीचे की तरफ जो गाटर में जगह रहती है वहाँ पर बर्ड्स बैठ जाता है और गाइस कहीं तक मुझे भी वो बेकार लगता है, वहाँ पर बर्ड का बैठना मुझे गाइस अच्छा नहीं लगता। तो इसीलिए मैंने गाटर नहीं पड़वाए, गाटर को बीच में से फड़वा करके यानी कि टी जिसको हम बोलते हैं वो हमने पड़वाई है, जो भाई जानते होंगे उनको पता होगा। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पर नीचे की तरफ बिल्कुल भी जगह बाकी नहीं है और ये गाटर जो यहाँ से जाली लगने का नंबर लगेगा। तो अब गाइस ये आप खिड़की देख सकते हो, इधर की तरफ हमने खिड़की लगाई है और खिड़की के अंदर से धूप भी अच्छी आ रही है। अभी मैं मॉर्निंग की मैं अपनी सेटअप पर चढ़ा हुआ हूँ, ठीक है ना। तो अभी सुबह हो चुकी है, दूसरे दिन का अपडेट है। तो गाइस आपको नेक्स्ट अपडेट बहुत जल्द मिलने वाला है। तो उम्मीद करूँगा कि आज की ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी और आज का आपको बर्ड्स का सेटअप का अपडेट भी आपको पसंद आया हो। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक आप लोग अपना ख्याल रखें, अपने बर्ड्स का ख्याल रखें। तो बाय बाय ऑल फ्रेंड्स।